हेलो दोस्तों, केयर फुल सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। जिसमें कि आज दोस्तों हम लोगों को देखना है, ये जो आप एलजी की वॉशिंग मशीन देख रहे हैं, इसमें दोस्तों हम लोगों का कंप्लेन आया था कि ये जो एलजी का वॉशिंग मशीन है वॉश तो काम कर रहा है, लेकिन जैसे ही हम स्पिन चला रहे हैं तो दोस्तों जनरेटर की तरह धड़ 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 की आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों आज हम लोगों को इसी प्रॉब्लम को सोल्व करना है और इसमें ये देखना है कि इसमें जनरेटर की आवाज़ कैसे कर रही है।